ये बनी। सभी दोस्तों को राम राम। मैं फिर से आ गया हूँ एक नई वीडियो लेकर। अभी सुबह के 7 बजे है। अभी मैं उठा हूँ, दूध पिया है। अब मैं नहा धो के स्कूल में जाऊँगा। चलो फिर स्कूल की तैयारी करते हैं। रेडी हो गया हूँ, अब मैं जा रहा हूँ स्कूल में। किन्ने ये बनी। थोड़ा सेहत पी ला, खांसी को नहीं आवेला पी। ಆಗಲ್ಲ ಸೇತ್ ಪೀಲ थोड़ा सी खांसी को नहीं आवेला खड़े सेहत पी ला सेहत ले मिठो दही पानी की लाऊ ले आकर खांसी को नहीं आती उठले आकर लमानी दो मोन लमानी बनी केले दो मिठा मनी उठ गए लो और लमानी खांसी को नहीं सेहत को सो तो भैया अब बजे रात का 11:15 और मैं अभी आई हूँ काम पर। आज जो थोड़ा लेट में गए पेवा, तो पेवा क्यों जाऊँ कुकर जाऊँ बहुत एक पिछले ब्लॉग में देख ही लियो। और तड़का है गम में इलेक्शन, तो तड़का अगर जो काम पर ना जाना पड़े तो थाने दिन में दिखाऊँगा गांव को माहौल और 3 कैंडिडेट खड़े हो रहे हैं, कौन कौन खड़े हो रहे हैं और वह सब भी दिखाऊँगा। और सवेरे वोट गिर जाऊँगा तो पूरा दिन एंजॉय करांगा तड़का। तो भैया चैनल ने थे सब्सक्राइब कर दियो और आपा एक बागड़ी फैमिली बनानी है। तो अब खावा रोटी पानी और तड़का मिलाऊंगा फिर एक नई वीडियो लेके। तो अब ये वीडियो करा और एंड और तड़का मिलाऊंगा फिर एक नई वीडियो में। ओके बाय, गुड नाइट।